असलकुम वरम वक् उम्मीद है आप अहबाब खैरियत से होंगे पिछले दिनों दुरद पाक के हवाले से मसाइल पर एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें बैठ कर लेट कर बग़ैर वज़ू दुरुद पाक पढ़ने के हवाले से गुफ्तु की गई थी उस पर बास कमेंट ये थे कि आपने इस वीडियो में अफजल दुरू दुरुद इब्राहिमी को कहा है आखिर इसकी क्या वजह है क्या रीज़न है क्या दलील है तो आज की वीडियो में हम इसी हवाले से बात करने वाले हैं कि अफज़ल दरूद दरूद इब्राहिमी ही क्यों है लिहाजा वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा कहीं भी स्किप मत कीजिएगा और ना हो सकता है कोई कीमती बात आपके सुनने से रहे तो देखिए इस हवाले से आल हज़रत इमाम सुन्नत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रमान लिखते हैं कि अफजल दरूद वो है कि जो सब आमल में से अफजल अमल में मौजूद है यानी नमाज में तो नमाज़ में जो दुरुद पाक पढ़ा जाता है वो दुरुद इब्राहिमी पढ़ा जाता है और चूंकि तमाम अमाल से अफजल अमल नमाज है तो इसलिए जो नमाज में दरुद पढ़ा गया है यही सबसे अफजल द्रुद है अब सवाल ये पैदा होता है कि नमाज ही अफजल क्यों दीगर आमाल अफजल क्यों नहीं नमाज में तो एक रुपया भी ख़र्च नहीं होता जबकि बंदा हज करने जाता है तो लाख रुपए ख़र्च होते हैं फिर हज होता है और वक्त की कुर्बानी भी बहुत ज़्यादा देनी पड़ती है नमाज में तो पाँच से दस मिनट पंद्रह मिनट बीस मिनट में, में बंदा नमाज़ पढ़ के फारिग हो जाता है जबकि हज के अंदर तो कसीर रकम दरकार होती है फिर हज अफज़ल क्यों ना हुआ नमाज क्यों अफजल हो गई इसी तरह यह भी ऐतराज़ हो सकता है कि नमाज में तो पाँच दस मिनट लगते हैं रोज़े में चूंकि सारा दिन भूखा प्यासा रहना पड़ता है तो रोज़े को अफजल होना चाहिए कि रोज़े में बंदा सुबह से लेकर रात तक जो है वो भूखा प्यासा रहता है भूख और प्यास की शिद्दत बर्दाश्त करता है गर्मी हो या सर्दी हो, हो। रोज़े को तो मुकम्मल करना होता है तो रोज़े को अफजल होना चाहिए नमाज किस तरह अफजल हो गई इसी तरह ज़क़़़़़त जो है वो ये भी फ़राइज़ में ऐसे है ज़क़़त बंदा अदा करता है माल की कुर्बानी देता है जबकि नमाज़ में तो एक रुपया भी ख़र्च नहीं होता तो ज़क़़़़़त अफजल क्यों नहीं नमाज़ ही क्यों अफज़ल है तोमाए कराम ने इसके जवाब इनायत फरमाए हैं कि हज से नमाज इसलिए अफजल है कि हज जिंदगी में एक बार फ़र्ज़ होता है जबकि नमाज़ दिन में पाँच मरतबा फ़र्ज है और हज के अंदर जब आप हज करने जाएँगे तो हज के दौरान खाना पीना हराम नहीं होता जबकि नमाज के दौरान खाना पीना खराब होता है आप हज करने जाएँ तो दो लोगों का आपस में बातचीत करना ये भी खराब नहीं है सफ़र हज में जबकि नमाज के दौरान लोगों का आपस में बातचीत करना भी हराम हो जाता है आप हज हज करने जाते हैं तो चलना फिरना आप पर हराम नहीं होता जबकि नमाज़ में चलना फिरना हराम करार दिया जाता है यहाँ तक के आसमान की तरफ नज़र उठाकर देखना भी हराम करार दिया जाता है ये सारी बातें वो हैं कि जो नमाज में मौजूद हैं लेकिन दीगर जगहों पर ये चीज़ें मौजूद नहीं इसी तरह कारोबार की तरफ अगर देखा जाए तो हज के दौरान कारोबार करना जायज़ है जबकि नमाज के दौरान कारोबार करना भी जायज़ नहीं है लिहाजा इसलिए नमाज हज से अफजल हुई इसी तरह ज़क़़़़़त साल में एक मरतबा फ़र्ज होती है बार बार फर्ज नहीं होती जबकि नमाज दिन में पाँच मरतबा फ़र्ज है तो लिहाजा नमाज अफजल हुई ज़क़़त से और ज़क़़त और हज ये दोनों हर मुसलमान पर फ़र्ज नहीं है ये उस पर हैं कि जो साहिब इस्तात हो हज जिंदगी में एक बार फर्ज होता है और उस पर होता है जो साहिब इस्तात हो उस पर भी एक ही बार फर्ज होता है ज़कवा़त भी उस बंदे पर फ़र्ज होती है जो साहिब इसतात हो साहिब निसाब हो मालदार हो उस पर और साल में एक मरतबा फ़र्ज होती है जबकि नमाज हर अमीर व गरीब पर मुसाफिर और मुकीम पर दिन में पाँच मरतबा फ़र्ज है इसी तरह रोज़ा साल में एक मरतबा फ़र्ज होता है लेकिन नमाज दिन में पाँच मरतबा फर्ज है रोज़े के दौरान भी बंदा कारोबार कर सकता है आपस में बातचीत कर सकता है लेकिन नमाज के दौरान कारोबार नहीं कर सकता आपस में बातचीत नहीं कर सकता तो ये सारी खूसियतें वो हैं कि जो नमाज को इन तमाम चीज़ों से अफजल बनाती हैं अपने फरिश्ते भी पैदा किए हैं वो फरिश्ते मख्तलि हालतों में अल्लाह की तस्वीर बयान करते हैं वन उसबि बमद कामक़द्दसल्ल कुरान पात में जिसका जिक्र भी मौजूद है और इनका जो जिक्र करने का तस्वीर बयान करने का जो तरीक़ा है वो मुख्तलिफ़ होता है कई फरिश्ते वो हैं कि जो हालत क़्याम में हैं हर वक्त खड़े हैं और अल्लाह की तस्वीर बयान कर रहे हैं कई फरिश्ते वो हैं जो हालत रुकू में हैं और हर वक्त अल्लाह की तस्वीर बयान कर रहे हैं इसी हालत में ही उनकी तस्वीर चल रही है कई फरिश्ते वह हैं कि जो हालत सजूद में हैं और अल्लाह की पाकि बयान कर रहे हैं उसकी तस्वी बयान कर रहे हैं कई फरिश्ते वह हैं कि जो हालत कूद में हैं कादे की हालत में हैं और तस्वीर बयान कर रहे हैं और जो है उनका ज़िक्र जारी है लेकिन इन फरिश्तों की तमाम हालतों को एक नमाज में जमा कर दिया गया है गोया के मुसलमान एक नमाज अदा करे तो उसको उस नमाज में इन तमाम फरिश्तों की इबादत का इनकी तस्बी का इनके जिक्र का सवाब अता कर दिया जाए इसी तरह अल्लाह की बनावी मखलूक़ में अगर गौर किया जाए कि उसने किस किस तरह की चीज़ें पैदा की हैं तो आप अगर दरख्तों की तरफ देखें तो दरख्त हर वक्त खड़े हैं हालत क़्याम में हैं और अल्लाह की तस्वीर बयान कर रहे हैं जो भी चीज़ है दुनिया में हर खुश को तर अल्लाह की तस्वीर अल्लाह की पाकि बयान करती है वो अलग बात है कि इंसान सुनता है या नहीं सुनता लेकिन हर चीज़ अल्लाह का ज़िक्र करती है दरख्तों का आप देखें तो हालत क़्याम में हैं खड़े हैं हर वक्त सीधे हैं बिल्कुल स्ट्रेट आप देखते भी होंगे इसी तरह आप चौपायों को देखें जो चार टांगों वाले जानवर हैं वो हालतें रुकू के अंदर हैं हर वक्त जो है वो अल्लाह की तस्वीर बयान कर रहे हैं रुकू की हालत में इसी तरह आप सांप और बिछू वग़ैरह को देखें वो हर वक्त ज़मीन से मिले हुए हैं लगे हुए हैं ज़मीन के साथ और अल्लाह की पाकि बयान कर रहे हैं गोया के सजदे की हालत में है और अगर आप बंदर को देखें मेढक को देखें तो वो कादे की हालत में आपको बैठे हुए नज़र आते हैं तो ये भी अल्लाह की तस्वीर बयान कर रहे हैं और ये सारी मखलूक़ात अल्लाह की जो तस्वीर पाकि बयान कर रही है इन तमाम की इबादतों का इनके जिक्र का इनकी तस्वी का सारा सवाब मुसलमान के लिए नमाज में रख दिया गया है तो बंदर नमाज़ पढ़ता है तो उसको सारी खलक़त की इबादत का सवाब नमाज़ में अता कर दिया जाता है तो उम्मीद है मेरी बात आप समझ चुके होंगे कि तमाम अमाल से अफजल अमल नमाज है और हर मुसलमान को नमाज की पाबंदी करनी चाहिए और लाजमी करनी चाहिए क्योंकि नमाज ही वो अमल है कि जिससे मुसलमान की पहचान होती है क्योंकि जब भी इस्लाम का तस्वुर किया जाए इस्लाम का लफ जहन में आए तो साथ में जो खाका आता है वो नमाज का आता है गोया के नमाज इस्लाम की पहचान है और बंदा मुसलमान हो और नमाज ना पढ़े तो फिर बताइए वो किस तरह का मुसलमान है कमेंट में लाजमी इसका जवाब दीजिएगा उम्मीद है मेरी बातें आप अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा असल वरहम